गाइस वी आर बैक टू अनदर वीडियो। तो आज हम आए हैं एयरफोर्स HAL एग्जीबिशन में, प्लेन एग्जीबिशन। देख सकते हैं आप, ये प्लेन्स भी बनाए हुए हैं, अच्छे मॉडल्स। ये बाइसन दे रखा है, लेंसर, और ये है HAL प्रगति एयर स्पेस म्यूजियम। एयर स्पेस देख सकते हैं आप लोग, कितनी भीड़ है यहाँ पर। ये मेरे डैड, ये मेरी मॉम, ये मेरी दीदी। एक सेल्फी ले लें। आ जाओ सेल्फी लेते गाइस। अभी आप देख सकते हो, हम आ गए हैं एंट्री में। सो यहाँ पे तो भीड़ है, तो टाइम लगेगा, फिर बाद मिलते हैं। सो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हो, हम बहुत पास आ चुके हैं म्यूजियम के। और ये जो आपको गन दिख रही है, ये है SVD स्नाइपर गन। इतना तो पता होगा भाई। तो अभी हम अंदर जा रहे हैं, तो अंदर पहुंचते ही हम बताएंगे। तो आप जो देख सकते हो, ये सारे प्लेन्स हैं, प्लेन्स के मॉडल हैं। वो ग्लाइडर है, और ये सब सारे प्लेन्स हैं, बहुत सुंदर है। वो कोई थकी और ये सब भी। तो अभी हम आ गए हैं यहाँ पर कुछ देखने। ये है HTT 40 2011 में आया था, हिंदुस्तान टर्ब रूप ट्रेनर टैंडम सीट, और वही 30 HT2 भी है यहाँ पर। और ये हमारे विजनर्स फॉर्मर एड्स एंड GMS, विजनर्स फॉर्मर MDs एंड CEOs, एयर वाइस मार्शल AS रिक्की, January 9 November 1969, एयर SMDE। जैसे कि आप देख सकते हो, ये हमारे श्री दीपक जी हैं। नहीं होती। और अभी हम जा रहे हैं मिलिट्री। ये एक मिलिट्री सूट है, जैसा कि आप देख सकते हो, LTG सूट।